इस वीडियो को पूरा सुनो, बहुत मजा आएगा। एक दिन संता डॉक्टर बन गया। पहला मरीज आया। मरीज बोला, डॉक्टर साहब पेट में बहुत दर्द है। संता बोला, ठीक है पहले एक्सरे करवाओ। मरीज बोला, लेकिन पेट दर्द है। संता, हाँ तो देखना है कहीं दिल तो नहीं टूट गया। दूसरा मरीज आया। मरीज बोला, डॉक्टर साहब नींद नहीं आती। संता बोला, तो जागते रहो, अगला मरीज भेजो। तीसरा मरीज आया। मरीज बोला, डॉक्टर साहब मुझे सब लोग पागल कहते हैं। संता, कौन कौन कहता है? मरीज, मेरे दोस्त, मेरी बीवी, मेरी बिल्ली। फिर संता ने कुछ ऐसा कहा, उसे सुनकर मरीज तो बेहोश हो जाता है। उसे सुनने के पहले अगर आप 2 सेकंड में इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आपको अगले 2 दिन में रोड पर 50,000 रुपये मिलेगा। 2, 1, go! अब सुनो, संता बोला, बिल्ली भी? भाई तू सीधा सर्कस ज्वाइन कर।